मॉर्निंग फ्रेंड्स। आज ऋषिकेश में दूसरा दिन है। तो बहुत ज़्यादा थक गए थे, डिनर किया, उसके बाद आए सीधे सो गए। वीडियो का एंड भी नहीं बताया हमने। तो अभी उठे हैं सुबह 9 बजे और 9 बजे उठने के बाद हम फ्रेश हुए हैं, ब्रेकफास्ट किया। जाएंगे नीलकंठ महादेव। नीलकंठ महादेव जाने के बाद वहाँ से आते हैं वापस, तो उसके बाद घूमेंगे हम नीचे का। तो अभी निकलते हैं थोड़ी देर में। तो फ्रेंड्स अब हम पहुंच चुके हैं। टैक्सी से उतार के थोड़ा आगे आए, यहाँ से नीचे नीलकंठ टेम्पल जाना है, तो हम जा रहे हैं। चलो वो हम पहुंचने वाले हैं अब थोड़ी देर में। जल्दी क्या नहाने का जगह है, नहा सकते हैं यहाँ पे। और जूता चप्पल निकाल लीजिए, यहाँ पे नहाने का सही है। वैसे तो रूल नहाने का था, लेकिन हमने नहाया नहीं। पाप नहीं किए तो नहा के क्या करेंगे। चलो, पाप धोने की जरूरत ही नहीं है हमको। तो पाप किए ही नहीं थे तो नहाए नहीं, घर से नहा के आए थे यहाँ, बस हाथ पैर धो लिया, बहुत है। अभी बड़ा बरीसा लग रहा है। तो दोस्तों अब यहाँ से तो लगता है एंड हो जाएगा, क्योंकि अंदर फोटो खींचना मना है। तो चलो भी चलते हैं। यो तो फ्रेंडली हमने घूम लिया, पूजा भी कर ली, भगवान से कुछ गुफ्तगू भी कर ली, एक मिलाप कर लिया हमने भगवान से, बहुत है। मैं आपको एक जानकारी बता दूं कि इस मंदिर की क्या खास बात है कि जब समुद्र मंथन हो रहा था, हाँ, समुद्र मंथन के टाइम जो विष निकला था ना, तो वो शंकर जी जब पी गए थे तो उनको बहुत तकलीफ होने लगी थी। तो शांति के लिए सबसे पहले यहीं आए थे, इसी वजह से इस जगह का नाम नीलकंठ महादेव है। ओके, बता दिया। आओ चलो फिर घूमते हैं। तो फाइनली नीलकंठ भी घूम लिया हमने। अब इसके बाद थोड़ा ब्रेकफास्ट करेंगे। वैसे लंच का टाइम हो रहा है, लंच मार लेंगे थोड़ा सा, उसके बाद चलते हैं। वापस नेक्स्ट इंतजार कर रही है हमारा घर जाने के लिए। यो ये देखो फ्रेंड्स, रास्ते में एक मिल गया हमें वाटरफॉल। हमारे साथ एक अंकल जी है, वो वहाँ नीचे, उन्होंने हमें बताया कि यहाँ पे एक वाटरफॉल भी है, तो हम घूमने के लिए आए। पर हमें लगा कि छोटा मोटा वाटरफॉल होगा, पर यहाँ आके तो फिर नहाने जैसा मन हो गया, लेकिन ठंडा बहुत है ना, ठंडे में कोई मजाक नहीं होगा। ये देखो, लोकेशन बहुत अच्छी है यहाँ की, बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। तो गोवा बीच जैसा फील आ रहा है, सॉरी फॉरेन जैसा फील आ रहा है। देखा होगा ना, फॉरेन में वही वाला फील आ रहा है।
तो हम घूम कर आ गए, क्या नाम है अपना, नीलकंठ हवेली अपनी। इसके बाद हम जा रहे हैं नीर झरना। तो फ्रेंड मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे टिकट भी लगता है, जिसका प्राइस के लिए 50 रुपीज़, और बच्चों के लिए 20 रुपीज़, 5 to 10 years। बहुत ही ऊपर से पानी आ रहा है और ये मजा आ गया देखते हुए। यहाँ पे दोस्तों कुछ कहने के लिए शब्द ही नहीं बचे मेरे पास तो। ये यहाँ की खूबसूरती तो अनमोल लग रही है, अनमोल कहते हैं अनमोल। अरे मेरा दोस्त अनमोल ना, ये अनमोल वाला है। ऊपर से चलेंगे हम कहते हम। देख रहे ना मैं कहाँ पहुँच गया हूँ। अब बस यार अब कहने के लिए शब्द ही नहीं बचे मेरे पास कुछ तो देखते हुए। भाई साहब क्या दिख रहा है, जितना भी देखो कम ही पड़ जा रहा है बार बार। कहने के लिए शब्द ही नहीं बचे। नेचर अब कहने के लिए शब्द ही नहीं बचे बस। देख रहे हो मैं कहाँ पहुँच गया हूँ। गर्मी होती तो मैं अब तक नहा रहा होता उसमें, पूल में फोटो दिखाता पूल में। ये देख रहे हो बस अब सीना 100 इंची का हो गया, 100 इंची का मेरा। ये देख रहे हो दोस्तों, जन्नत में आ गए बिल्कुल। मतलब मजा आ गया। भाई साहब जन्नती दिखा रखी है यहाँ। मन तो कर रहा है बस यही एक छोटा सा रिसोर्ट बना ले और यही चिल मारे। देख रहे हो पहुंच गए। यो
ये तो बहुत तगड़ा स्विमिंग पूल है बाबा। देखना चाहोगे क्या? ये देखो, ये तो कतई जहर हो गया। मन अब बस नहाने का हो रहा है, लेकिन ठंडा और शाम मर जाएंगे ठंडे में। बाबा पहुंच चुके हैं।